नमस्ते। बिना बकवास के सीधे हम लोग अपने काम की बात पे आते हैं। आपको बता रहे थे जैसा कि टाइपिंग एग्जामिनेशन सर्टिफिकेट जो कि पीडब्ल्यूडी वालों के लिए था, उसके लिए बहुत बड़ी अपडेट अभी अभी आई है। हालांकि मुझे यह न्यूज़ देने में आपको देरी हो चुकी है, लेकिन फिर भी मैं इस बात के लिए माफ़ी चाहता हूँ। टाइपिंग एग्जामिनेशन सर्टिफिकेट का जो अपडेट लिंक जो है वो एक्टिव हो चुका है। जल्दी करें, और इसका लास्ट डेट जो है 28 जुलाई है। बस ये इतना ही आपके लिए ये बातें थी, और ये लिंक जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वहाँ से आप जितना जल्दी हो अपना सर्टिफिकेट को अपलोड कर दें। बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।